आप लोग सबसे पहले साउंड सुनो। जैसे ही बाइक को स्टार्ट करते हैं एक साउंड बहुत जोर से आता है, सुनो। ये देखो ऐसा साउंड आ रहा है। और अब सुनना, देखो बिना साउंड के स्टार्ट हो गई। पर वापस से बंद करते हैं। देखो जो साउंड था वो चला गया है। सुनो, साउंड जो था वो चला गया। तो क्या साउंड कर रहा था आगे आप लोगों को वीडियो में पूरी जानकारी मिलने वाली है। तो हेलो दोस्तों, कैसे हो? मेरा नाम है इम्तियाज और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल टेक्नोलॉजी बाइक व्लॉग। तो आज मेरे पास हीरो होंडा की पैशन प्रो बाइक है और इस बाइक में सेल्फ जैसे ही मारते हैं एक साउंड करता है। ये जो सेल्फ लगा हुआ है, जैसे हम इसे स्टार्ट करेंगे एक बहुत जोर सा साउंड आता है। आप लोगों को सुनाता हूँ। ये देखो बाइक न्यूट्रल है और स्टार्ट करते हैं। ये देखो ये ऐसा साउंड आ रहा है, मतलब जोर से साउंड आता है और फिर स्टार्ट हो जाती है बाइक। देखो साउंड आ रहा है। चलो इसे सही करते हैं और चेक करते हैं प्रॉब्लम किस जगह पे है। और इस साउंड को बंद करने के लिए जो मैग्नेट कवर है, मैग्नेट कवर हमको बाहर निकालना पड़ेगा। जो इसकी कॉइल है, कॉइल प्लेट खोल के इसका जो पल्ला है, ये वाला पल्ला बाहर निकलेगा। और इसका जो सेल्फ है, सेल्फ खुलेगा, पूरा बाहर निकालना पड़ेगा सेल्फ। तो चलो पहले ये वाला पल्ला खोल लेते हैं, मैग्नेट वाला। अब मैग्नेट वाला पल्ला खुल चुका है, मैग्नेट पल्ला अलग हो चुका, कॉइल प्लेट अलग हो चुकी है। अब यहाँ पे देखो चैन लगी हुई, चैन के ऊपर सेल्फ में एक लॉक लगा होगा। तो इस लॉक को हमको निकालना है लॉक प्लस से। तो लॉक था, लॉक निकल गया। ये देखो ये लॉक लगा रहता है, इसे निकालना पड़ता है। सेल्फ निकालने के लिए हमको इस लॉक को निकालना पड़ेगा और यहाँ से जो चैन है और ये निकल जाएगी बाहर और हमारा सेल्फ आसानी से बाहर आ जाएगा। तो चलो अब इसका जो सेल्फ है, सेल्फ खोलते हैं। उस साइड में चलते हैं राइट साइड में, और राइट साइड में आप लोगों को बताते हैं। देखो यहाँ पे सेल्फ के जो बोल्ट हैं, एक यहाँ पे 8 नंबर का है और दूसरा हमारा इस जगह पे और तीसरा हमारा यहाँ पे है। तो ये तीनों 8 नंबर के खोल लेना है। और जो स्क्रू लगे हुए हैं, स्क्रू को भी इसी जगह लूज कर लेना। तो चलो अब इसका जो सेल्फ है कंप्लीट निकालते हैं बाहर। यहाँ पे जो वायरिंग है, वायर को भी निकाल के इसका कंप्लीट सेल्फ को बाहर कर लेते हैं। अब हमारा जो सेल्फ है कंप्लीट पूरा बाहर निकल गया। ये हमारा सेल्फ है। तो अब इसे खोलते हैं और कमी किस जगह पे है ये देखते हैं। जो आवाज़ आ रही थी, साउंड आ रहा था, वो साउंड किसका है और आवाज़ क्यों आ रही थी सेल्फ बटन दबाने पे। तो यहाँ पे सबसे पहले इसे देखते हैं। ये बहुत ज़्यादा तो जाम नहीं चल रही है, प्लस से घुमाता हूँ। ये देखो काफ़ी हार्ड चल रही है, मतलब आवाज़ इसी की है। देखो बहुत ज़्यादा हार्ड चल रहा है। तो चलो इसे पूरा खोलते हैं, ओपन करते हैं और देखते हैं। एक स्क्रू ड्राइवर लेते हैं, स्क्रू ड्राइवर से हमको सारे जो स्क्रू यहाँ पे लगे हुए, ये सारे स्क्रू को पहले खोल लेना है। तो जो रेड वायर है, ये वाली पट्टी में रेड वायर लगी होगी, तो इस पट्टी को भी खोल देना। इसमें एक स्क्रू होता है, तो स्क्रू को खोलोगे तो वायर के साथ में पट्टी जो है बाहर आ जाएगी। तो यहाँ पे स्क्रू लगा, स्क्रू को खोलते हैं, वायर को बाहर निकाल लेते हैं। अब ये जो पट्टी थी, ये पट्टी को थोड़ा सा मैं सीधा करके इसकी जो मोटर है, मोटर को बाहर निकाल लेता हूँ। ये हमारी जो मोटर है निकल गई है, यहाँ से अलग इससे करते हैं। और इसकी जो बैरिंग है, बैरिंग चेक करते हैं, बैरिंग क्या प्रॉब्लम है या नहीं। तो ये बैरिंग आवाज़ कर रही है, बैरिंग में प्रॉब्लम है और प्ले भी है। तो इसे साइड में रख के, और जो इसमें यहाँ पे लगा हुआ है ये सारा देखो डस्ट बहुत ज़्यादा, कार्बन जहाँ पे है वहाँ पे डस्ट बहुत ज़्यादा ब्लैक है। तो अभी चलो इसका जो आगे का प्रोसेस है वो शुरू करते हैं। यहाँ पे एक स्क्रू है, तो इस स्क्रू को खोलना है। ये देखो इस स्क्रू को खोल लेना है और अब इसे दो पार्ट को अलग करना है, सिंगल करना है। तो यहाँ पे 2 पार्ट है, ये 2 पार्ट को अलग निकालना है कुछ इस तरीके से। तो चलो ये दोनों पार्ट को अलग करते हैं। दोनों पार्ट ना निकले, थोड़ा सा यहाँ पे पंच कर देना, निकल जाएगा। ये देखो ये अलग हो गया। अब इसमें डस्ट दिखाता हूँ आप लोगों को। देखो इतना ज़्यादा, ये देखो कहाँ से आ जाता है भाई साहब, पता नहीं। तो चलो ये सारा क्लीन करना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा इसके अंदर डस्ट बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे मेरे हाथ में भी देखो चला गया। तो चलो अब जो है ये वाली बैरिंग चेक करते हैं। ये जो गियर लगा होता है, इस गियर को निकालते हैं। और ये जो बैरिंग है, ये तो उससे भी गई गुजरी है, मतलब ये सबसे ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। और इसी की आवाज़ थी, जो बैरिंग ये लगी हुई यही आवाज़ कर रही थी। सेल्फ का बटन जैसे ही दबाते थे ये बैरिंग आवाज़ करती थी।
तो इस बैरिंग को चेंज करेंगे और ये जो बैरिंग है इस बैरिंग को भी हमें चेंज कर देना चाहिए, क्योंकि दोनों बैरिंग एक साथ डाल देंगे तो आवाज़ जो है, साउंड जो है वो बिल्कुल मक्खन की ज़्यादा हो जाएगा। अब इसे पूरा हमको क्लीन करना पड़ेगा, पूरा क्लीन कर लेते हैं A to Z सामान, उसके बाद फिटिंग करते हैं। बैरिंग कौन सी कितने नंबर की लगेगी वो आप लोगों को बताते हैं। और ये बैरिंग निकालने के लिए हमको बस इस तरीके से पानी को फंसाना और इसे पंच कर देना है। ये इस तरीके से निकल जाएगी, और ना निकले तो एक आइडिया मैं और आप लोगों को बताऊंगा। चलो इस तरीके से करते हैं, क्योंकि मेरे हाथ में लग रहा था तो अभी मैं इसे इस तरीके से निकाल के देखता हूँ। रिंच पकड़ रहा था तो मैं हाथ में लग रहा, थोड़ा सा हथौड़ी से पंच करते हैं। भाई साहब बहुत ज़्यादा टाइट है, नहीं निकल रही है बैरिंग, क्योंकि इसमें मारने के लिए हमको कुछ मिल नहीं रहा है। तो ये देखो निकालते हैं, कोशिश करते रहते हैं, नहीं निकली। तो चलो अब एक जुगाड़ और बताता हूँ। इस बैरिंग को आराम से निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, ये मैं ले लेता हूँ और बस इसे क्या करना है, बैरिंग को यहाँ पे रखना है, कुछ इस साइड में इस तरीके से रखना है। अब इसे प्लास से पकड़ लेना है। देखो ये प्लास से मैंने पकड़ा और यहाँ पे मैं पंच कर दूंगा, देखो बैरिंग निकल जाएगी। ये देखो निकलने लगी, ये देखो ये बैरिंग बाहर आ रही है। थोड़ा सा इसे रोटेट करते हैं, घुमाते हैं और इसे यहाँ से पकड़ कर रखते हैं और ये देखो बैरिंग बिल्कुल आसानी से इस तरीके से निकल गई। तो ये बैरिंग काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, इस बैरिंग को चेंज करना हमको पड़ेगा ही, जब भी हमारा जो साउंड है वो बंद होगा। तो चलो ये बैरिंग निकल गई। अब हम मोटर की जो बैरिंग है वो निकाल लेते हैं, ये वाली। अब ये वाली बैरिंग निकालने के लिए हमको छेनी की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलो छेनी लेते हैं और इसे भी बाहर निकालना कैसे है वो आप लोगों को बताते हैं। ये रही छेनी, बस इसे यहाँ पे रखेंगे बीच में और इसे बैरिंग के साइड में रखना है, ज़्यादा उधर नहीं लेके जाना है। ये इस तरीके से मारोगे तो बैरिंग इतनी टाइट नहीं होती, आराम से निकल जाती है। थोड़ा सा इसमें पंच कर दो, बैरिंग बाहर आ जाती है। तो ये देखो ये बैरिंग हमारी बाहर निकलने लगी है और ये निकल गई, ये निकल गई, ये देखो बैरिंग निकल गई। और सबसे छोटी बैरिंग ये है। तो चलो अब जो है पूरा सामान को क्लीन करते हैं और नई बैरिंग फिटिंग कैसे करना है वो बताते हैं। तो अभी हमारा जो शेल्फ था पूरा कंप्लीट क्लीन हो चुका है, एक एक पार्ट्स मैंने क्लीन कर दिया। देखो पूरी तरीके से क्लीन हो गया, कार्बन वगैरह सारे क्लीन हो गए हैं। और ये मोटर और ये गियर, ये बैरिंग और ये बैरिंग पुरानी, और नई जो बैरिंग है वो दिखाता हूँ। एक बैरिंग ये छोटी वाली, ये इसकी है, ये देखो ये छोटी वाली, और जो ये है ये बड़ी वाली, ये आरबी की बैरिंग है, इसकी 66 रुपीज़ प्राइस है। इसे बाहर निकालते हैं। ये जो बड़ी वाली बैरिंग है, तो चलो इसे भी मैं पुरानी वाली के ऊपर रख के माप ले लेता हूँ। ये भी बिल्कुल सेम है, ये देखो सेम है। तो दोनों बैरिंग का अगर आप लोगों को नंबर चाहिए कि कितने नंबर की बैरिंग है दोनों, तो मुझे कमेंट्स करो। कमेंट्स करोगे तो आप लोगों को बैरिंग नंबर मैं बता दूंगा कमेंट्स में। बाकी चलो सारा सामान फिटिंग करते हैं और आप लोगों को बताते भी हैं। तो सबसे पहले ये जो बैरिंग है बड़ी वाली, इसे क्या करेंगे, खोलेंगे यहाँ से और इसमें ग्रीस भर देंगे। दोनों बैरिंग में ग्रीस भर देंगे। देखो कम कम ग्रीस लगी हुई, तो इसमें हम ग्रीस फुल करके दोनों बैरिंग में ग्रीस लगाते हैं। दोनों बैरिंग में ग्रीस लगा लिया, ग्रीस भर दिया है। और नई बैरिंग लगाना तो ग्रीस जरूर लगा लेना। सबसे पहले हम इसमें बैरिंग लगाते हैं, ये वाला बुश डालते हैं प्लास्टिक का और उसके ऊपर बैरिंग, यहाँ पे थोड़ी सी ग्रीस लगाते हैं। ये अब ये बैरिंग बड़ी वाली यहाँ पे बैठेगी, तो इसको यहाँ पे बिठा के एक लेंगे प्लग पाना, और प्लग पाने से इसे हम अंदर कर देंगे। ये प्लग पाना इसी साइज का ये, और इसे बैरिंग को बिठा देंगे। ये देखो ये बैरिंग हमारी फिट हो गई। और अब छोटी वाली जो बैरिंग है यहाँ पे बैठेगी, इसमें भी हमने इस बैरिंग में भी ग्रीस लगा ली है। यहाँ पे थोड़ी सी ग्रीस लगा लेते हैं ताकि बैरिंग आराम से बैठ जाए। बस इसे यहाँ पे रखते हैं और वापस से इसमें हम प्लग पाना फंसाएंगे। ये देखो प्लग पाना फंसाया और इसे भी पंच करेंगे हल्के हल्के, ये बैठ जाएगी, ये आराम से बैठ जाती है। ये देखो निकालते टाइम पे थोड़ी प्रॉब्लम होती है, बाकी बैठाने टाइम पे बिल्कुल आराम से बैठ जाती है। ये देखो ये भी बैरिंग बैठ गई। अब चलो ये वाला जो गियर है इसे पहले लगाते हैं। तो यहाँ पे ये वाला पार्ट्स लेते हैं ये, और यहाँ पे थोड़ी सी ग्रीस लगाएंगे जहाँ पे बैरिंग बैठती है। यहाँ पे ये इस तरीके से ग्रीस लगा लोगे तो बैरिंग आराम से बैठ जाएगी। अब ये जो बुश लगा हुआ है इसके अंदर भी हमको ग्रीस भर देनी है।
ज़्यादा नहीं, थोड़ी से भर देनी, क्योंकि इस बुश में हमारा गियर बैठता है यहाँ पे, ये गियर। तो इस यहाँ पे ग्रीस लगाया और अब इसे मैं यहाँ पे लगा दूंगा, ये बैठा दिया, थोड़ा सा इसको दबाएंगे बैठ जाएगा, हाथ से ही बैठ जाएगा, ये देखो बैठ गया, ये काम हो गया। और अब इन दोनों बॉडी को करना है एक, तो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात सिर्फ एक ही, ये और ये, इसमें ये बैठेगा ये। और अब इन दोनों को लगा के इसे टाइट करते हैं। दोनों बॉडी को कंप्लीट ये देखो फिटिंग कर दिया है। अब जो इसमें स्क्रू था वो स्क्रू लगा देते हैं, ये तो फ्री है बिल्कुल। अब यहाँ पे एक स्क्रू लगता है इस जगह पे, तो इस स्क्रू को पहले हम फंसा देंगे। चलो ये स्क्रू को लगा के इसे टाइट कर देंगे। आती है कार्बन लगाने की, तो सबसे पहले ये 2 स्प्रिंग लेंगे, इसे अलग कर लेता हूँ पहले, यहाँ से दोनों जॉइंट हो गए। चलो इसे मैं अलग कर लेता हूँ। ये अब यहाँ पे ये बैठी स्प्रिंग, और स्प्रिंग के ऊपर बिठाना है ये कार्बन वही है, कार्बन सही थे, सेल्फ स्टार्ट हो रही थी, कार्बन में प्रॉब्लम नहीं थी, तो कार्बन जो है पुराने ही हैं, इसे यहाँ पे रोक के रखना है इस तरीके से। अब दूसरे वाले में भी लगा के इसी तरीके से रोक लेते हैं। दोनों कार्बन को पकड़ के रखा है स्क्रू ड्राइवर से, ये देखो दोनों कार्बन को पकड़ के रखा है। अब जो इसकी मोटर है, मोटर को यहाँ पे बिठा के बस छोड़ देंगे। चलो इसे मैं बिठा लेता हूँ, ये देखो ये बैठ गई। अब स्क्रू ड्राइवर को हटा लेना, कार्बन आगे चले जाएंगे अपने आप। तो ये हो गया, ये देखो लग गया। अब इसके ऊपर वाला जो मैग्नेट है, मैग्नेट लगाते हैं, प्रॉपर घूम रहा है सारा कुछ, मैग्नेट लगाते हैं। चलो ये मैग्नेट, तो इस मैग्नेट को लगाते हैं। ये जो मैग्नेट वाला पार्ट है इसमें भी ग्रीस लगा देंगे, बिल्कुल सामने ये ग्रीस, और यहाँ पे लगा देंगे, और फिर इसे फिट कर देंगे मोटर में। सेल्फ कंप्लीट हो गया था, लेकिन ये जो ओरिंग है, ओरिंग लगाना भूल गए थे, तो अभी इस ओरिंग को वापस से हम लगा लेते हैं। ये देखो सेल्फ कंप्लीट हो गया था, सारा कुछ फिट होने के बाद भी ये ओरिंग छूट गई थी। तो अभी चलो वापस से लगा के इसे फिट करते हैं। ये इस तरीके से बिठाना है ये। अब इसमें जो स्क्रू थे सारे वो लगा के सेल्फ को कंप्लीट कर लेते हैं। हमारा जो सेल्फ है कंप्लीट हो चुका है। अब इसे बाइक में लगा के फिट करना है, तो चलो बाइक में लगा के फिटिंग करते हैं। और इसका जो उस साइड की चैन वगैरह, गियर वगैरह थे, वो सारे लगा के कंप्लीट सेल्फ को टाइट करते हैं। और फिर सेल्फ जो आवाज़ आ रही थी सेल्फ बटन दबाने पे, वो आवाज़ चेक करते हैं। तो पहले सारा कुछ कर लेते हैं फिटिंग। कंप्लीट सेल्फ फिटिंग हो चुका है, सारे बोल्ट वगैरह लगा दिए सेल्फ के। वायरिंग जो स्विच निकाला था वायरिंग की, यहाँ से वायर सेल्फ वाली ये भी लगा दिया है। और इस साइड में आप लोगों को दिखाता हूँ, ये भी हमने कंप्लीट मैग्नेट कवर फिटिंग कर दिया। अब सेल्फ का बटन दबाते हैं और देखते हैं जो साउंड कर रहा था वो साउंड अब कर रहा है या नहीं। तो ये देखो सेल्फ साउंड करना बंद हो गया है। वापस से बंद करते हैं और सेल्फ मारते हैं, देखो अभी साउंड नहीं आ रहा है। अभी आप लोग देखो बंद करके वापस हम चालू करते हैं, सेल्फ का बटन दबाएंगे स्टार्ट हो जाएगी। ये देखो सिर्फ छूने से स्टार्ट हो जा रही है, और पहले बहुत ज़्यादा आवाज़ करके स्टार्ट होती थी। देखो ये देखो सिर्फ दबा दिया स्टार्ट हो गई। तो इस बाइक में जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गई। जो साउंड कर रहा था, जैसे सेल्फ का बटन दबाते थे जो एक साउंड जोर से करके बाइक स्टार्ट होती थी, वो साउंड पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका है। और कैसे ख़त्म करना है वो मैंने आप लोगों को बताया। ये दोनों बैरिंग का नंबर चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट्स करो, कमेंट्स में मैं आप लोगों को बताऊँगा इस बैरिंग, ये दोनों बैरिंग का नंबर क्या है। बाकी ये वीडियो कैसी रही आप लोग मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। और अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों में शेयर कर देना। और मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक और बेस्ट वीडियो के साथ।